أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده ولكن الله يمن
على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا لا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما زيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين لنهلكن الظالمين ولننسكنكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. قرآن کریم کا یہ نہایت ہی پیارا اسلوب ہے کہ عزمن گزشتہ کے وہ قصے دہراتا ہے جن سے اولو الالباب نصیحت پکڑتے ہیں اور مومن کو ایک ایسا پاکیزہ مجادلہ کا طریق سکھاتا ہے جس میں کوئی کج بحثی نہیں، کوئی جبر نہیں، ایسی صاف اور پاکیزہ گفتگو ہے کہ اس کے نتیجے میں اگر سننے والا متاثر ہو اور اللہ تعالیٰ کا خوف کرتے ہوئے تسلیم کر لے تو اس کے لیے بہتر ہے، اور اگر وہ نہ سننے پر اصرار کرے یا تکبر اور نخوت سے کام لے تو مومن کو یہ بھی اجازت نہیں کہ وہ آگے سے کج بحثی سے کام لے، کجا یہ کہ دین کے حق میں جبر کو استعمال کرے. بڑے ہی ظالم ہیں وہ لوگ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان لوگوں پر جو آپ کے ساتھ تھے جبر کا الزام لگاتے ہیں. جبر کی تعلیم دینے والوں کو یا ان کو جن کو جبر کی تعلیم خدا کی طرف سے دی گئی ہو، اس قسم کے واقعات تو نہیں سنائے جاتے جیسے قرآن کریم سناتا ہے. ان کا تو مزاج ہی مختلف ہے، ان کے اندر ایک گہرا غم اور سوز پایا جاتا ہے. ایسی دردناک کہانیاں ہیں ہم عزمن گزشتہ کی کہ ان کو سن کر دل پگھلنے لگتے ہیں، اور قرآن کریم بالآخر یہ نصیحت کرتا ہے کہ صبر کے سوا ہم تمہیں کوئی اور تعلیم نہیں دیتے. جس طرح پہلوں نے صبر کیا تم بھی صبر کرنا، جتنے بھی تمہیں دکھ دیے جائیں سوائے صبر کے تمہیں اجازت نہیں کہ کوئی اور طریقے مقابلہ اختیار کرو. اور جب تم صبر کرو گے تو صبر کے ساتھ پھر ہماری طرف جھکنا، ہم سے التجائیں کرنا اور ہم سے فتح مانگنا.
फरमाया, फिर उसके बाद उन्होंने हमसे फतह मांगी और उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उस कौम को गालिब कर दिया या उन कौमों को गालिब कर दिया जिनका जिक्र आ रहा है। यह है खुलासा उन आयात के तर्जमे का जो मैंने आपके सामने तिलावत की थी। अब मैं आयात को अलग अलग लेकर उनसे मुतल्लिक कुछ तफसील बयान करता हूं। अल्लाह ताला फरमाता है, अलम यातिकुम नबाउल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, ऐ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले पर निकलने वालों, ऐ तकब्बुर और नफ़्स से काम लेने वालों और ऐ बा करने वालों, क्या तुम्हें उन कौमों की खबरें नहीं पहुंची जो कौम नूह थी और कौम आद थी और कौम समूद थी और उन कौमों की भी जो उनके बाद में आने वाली थी, उनकी तफासील का सवाए अल्लाह ताला के किसी को इल्म नहीं। लेकिन एक बात हकीकत है कि उन सब के पास अल्लाह के रसूल खुले खुले निशानात लेकर आए, फरद्दू अदियहुम फी अफवाहिहिम, लेकिन उन्होंने उनके पैगाम को रद्द कर दिया। रद्दू अदियहुम फी अफवाहिहिम का मुहावरा अरबी में इनकार करने और किसी बात को रद्द करने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन हर मौके और महल पर यह मुहावरा इतलाक नहीं पाता, बल्कि एक खास किस्म की सूरत हाल के लिए यह तर्ज बयान इख्तियार की जाती है। किसी पैगाम को रद्द करने वाले मुख्तलिफ किस्म के हो सकते हैं। कुछ वो जो बड़े अदब और एहतराम के साथ माजरत करते हुए रद्द करते हैं, वो कहते हैं, सर आंखों पर आपका पैगाम, लेकिन हमें इस्तेतात नहीं, हमें तौफीक नहीं, हम मजबूर हैं, इसलिए हमें छोड़ दो। कुछ वो हैं जो बराबरी पर रद्द करते हैं, कहते हैं ठीक है हमने सुन लिया, लेकिन हम इसको कबूल नहीं कर सकते। कुछ वो हैं जो नखवत और तकब्बुर के साथ रद्द करते हैं, ये मुहावरा उनके लिए इस्तेमाल होता है। और नक्शा ऐसा प्यारा खींचा गया है कि तकब्बुर करने वालों में से भी वो जो इंतहा के मुतकब्बिरीन हो, बात सुन रहे हैं और मुंह में उंगलियां डाली हुई हैं, दांतों तले दबाई हुई हैं, इस तकब्बुर के इजहार के लिए कि हां कहते चले जाओ, हम तो तुम्हें इस लायक भी नहीं समझते कि दो हरफ तुम्हारे जवाब में कह दें। मुंह से उंगली निकालने की तौफीक नहीं पाते और ये एक इजहार तकब्बुर का अजीब जरिया है जिसको आज तक हम दुनिया में राज देखते हैं। बड़ी हिकारत से एक जलील सी चीज को, जैसे जमीन का कोई कीड़ा हो, उसको देख रहा है इंसान ऊपर से नीचे की तरफ और मुंह में उंगलियां दाबी हुई हैं, ठीक है जो तुमने कहना कह लो। और इस तजलील के बाद जो अपनी तरफ से उन्होंने कर ली, फिर आखिर पर ये नतीजा निकालते हैं, इन्ना कफरना बेमा वर्सिल तुम, हम खुला खुला इनकार करते हैं उस चीज का जो तुम्हारे पास भेजी गई या जिस चीज के साथ तुम भेजे गए। वह इन्ना लफी शक्किम मिम्मा तदूनना इलैहि मुरीब, और हम उस बात में शक करते हैं जिसकी तरफ तुम हमें बुलाते हो, बहुत ही शक करने वाले हैं हम, इसलिए छोड़ दो इस गुफ्तगू को। ये वो तर्ज अमल है नहायत ही मुतकब्बिराना जो कुरान करीम फरमाता है कि इससे पहले लोगों ने, इससे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबल के अंबिया से इख्तियार की। मुखातब अव्वल तौर पर कुफारे मक्का हैं और वो सारे जो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकार करने वाले थे या आइंदा आने वाले हैं। फरमाता है कि देखो ये तो पहले भी हो चुका है, तुम बड़ी हिकारत से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को देख रहे हो और तकब्बुर के सारे ज़राए इख्तियार कर रहे हो। तुम समझते हो तुम बहुत बड़ी बड़ी कौमें हो और बड़ी अजमतें रखते हो, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी मोमिनीन और सच्चे ईमान लाने वाले और प्यार करने वाले कुछ भी तादाद में तुम्हारे मुकाबले पर एक मामूली हैसियत भी नहीं रखते। अगर ये ना होता तो इस तकब्बुर से तुम बातें ना करते।
लेकिन हम तुम्हें बताते हैं कि इससे पहले ये वाकयात हो चुके हैं, तुम नए नहीं हो, और इससे पहले इन कौमों के अंजाम भी गुजर चुके हैं। लेकिन जहां तक उन कमजोरों और गरीबों और निहत्तों का ताल्लुक है जिनके साथ ये तजलील का सलूक किया गया, उनका जवाब बिल्कुल और था। उन्होंने गुस्सा नहीं किया, उन्होंने नफरत नहीं की, उन्होंने उसके मुकाबले पर सख्ती का सख्ती से जवाब नहीं दिया, बल्कि सीधी सादी साफ बातें कही हैं, कौले सदीद से नहीं हटे। उन रसूलों ने जो उनकी तरफ भेजे गए थे, कुरान करीम फरमाता है, कहा अफिल्लाह शक्कुन फातिर समावात, अजीब तुम बातें करते हो, हम तो खुदा की तरफ बुला रहे हैं तुम्हें, हम तो अपनी तरफ नहीं बुला रहे, हम तो उन नेकियों की तरफ बुला रहे हैं जो खुदा की जात से वाबस्ता हैं, और उन नेक कामों की तरफ बुला रहे हैं जो हमेशा से खुदा वाले करते चले जाते हैं। कोई एक काम भी हम तुम्हें ऐसा नहीं बताते जो खुदा के सिवा किसी और कौम की तरफ मंसूब हो सकता हो, किसी और वजूद की तरफ मंसूब हो सकता हो। हमारी तालीम बताती है कि हम अल्लाह की तरफ से तरफ तुम्हें बुला रहे हैं, और तुम जब कहते हो कि हम शक करते हैं, तो क्या खुदा की जात में शक करते हो, क्या इन नेकियों में शक करते हो जिनकी तरफ हम तुम्हें बुला रहे हैं? और वो खुदा जिसने आसमानों को भी पैदा किया और जमीन को भी पैदा किया, वो तुम्हें बुलाता है, हम नहीं हैं जो तुम्हें बुला रहे हैं, और बुलाता है इस गरज से कि तुम्हारी बख्शिश फरमाए। इसमें यह भी बयान फरमा दिया कि जिस वक्त रसूल आते हैं और कौम को खुदा की तरफ बुलाते हैं, वो इंतहाई गुनाहगार हो चुकी होती है, हर किस्म के गुनाहों में मुलव्वस हो चुकी होती है, और सवाए इसके कि अल्लाह रहमत के साथ उन पर रुजू फरमाए और गैर मामूली फजल नाजिल फरमाए, ऐसी कौम की निजात का कोई जरिया बाकी नहीं रहता। तो अंबिया उनको समझाते हैं कि तुम अपना हाल क्यों नहीं देखते, तुम गुनाहों और गंदगी में सर से पांव तक मुलव्वस हो चुके हो, खुदा तुम्हें बुला रहा है इसलिए कि तुम्हारी मगफिरत करे, और आगे से तुम जवाब दे रहे हो कि हम शक कर रहे हैं, हमें ताज्जुब है कि तुम क्या बातें करते हो। यग़फिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, ये दूसरा पैगाम है, बहुत ही गहरा इंतजार है इसमें और बहुत ही वसी इंतजार है। जवाब में बज़ाहिर कोई धमकी नहीं है, ऐसे हैरत अंगेज और मुलायम तरीक पर और ऐसी मुलायमत के साथ बात की गई है कि इसमें सुनने वाले को बज़ाहिर कोई गुस्से की वजह नहीं है। लेकिन आप इस मजमून पर गौर करें तो इतना गहरा इंतजार है कि साहिब अकल और साहिब रुश्त इंसान को लरज जाना चाहिए यह सुनकर। उन रसूलों ने जवाब दिया कि तुम्हें बख्शिश की तरफ बुला रहा है, क्यों? इसलिए कि अगर तुम्हारी बख्शिश ना की गई तो तुम्हारी सफल पेट दी जाएगी, इसलिए कि तुम उस अंजाम को पहुंच चुके हो जिसके बाद कौमें जिंदा नहीं रखी जाया करती, वो लाजमन हलाक कर दी जाती, इसलिए खुदा तुम्हें बुला रहा है, यह आखिरी मोहलत है तुम्हें, ले युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, ताकि तुम्हारी वो मुद्दत जिस तक तुम बाकी रखे जा सकते हो उसके आखिरी किनारे तक तुम पहुंच जाओ, ना कि पहले किनारे पर पकड़े जाओ। अल्लाह ताला ने कौमों की जो उम्रें मुकर्रर फरमाई हैं और मुद्दतें मुकर्रर फरमाई हैं, बाज आयात से पता चलता है कि जब वक्त आ जाता है तो ना उनको छोटा किया जा सकता है ना उनको लंबा किया जा सकता है। सवाल यह है कि क्या यह आयत उस मजमून के मुनाफी है? क्या इन दोनों मजामीन में तजाद है? एक तरफ तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब कौमों का वक्त आ जाता है तो फिर कोई ढील नहीं दी जाती, ना उस वक्त को आगे किया जा सकता है एक लम्हा के लिए, ना एक लम्हा के लिए पीछे खींचा जा सकता है, और यहां फरमाता है वह युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, अगर तुम खुदा की आवाज पर कान धरोगे और बख्शिश की तरफ दौड़े चले आओगे तो अल्लाह वादा करता है कि युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, तुम्हारी अजल मुसम्मा तक तुम्हें आगे बढ़ा देगा। मालूम यह हुआ कि अजल मुसम्मा से मुराद परला किनारा भी है और अजल मुसम्मा से मुराद एक इधर का किनारा भी है। वो कौमें जो बीमार हो जाती हैं, वो अपनी मुद्दत मुअय्यना
के पहले किनारे पर हलाक कर दी जाती हैं, और वो कौमें जो सेहतमंद होती हैं वो आखिर वक्त तक उम्र पाती हैं, यहां तक कि वो उस अजल मुसम्मा का आखिरी किनारा आ जाए। यही हाल हम इनफरादी जिंदगी में देखते हैं। कहा जाता है कि हर इंसान की जिंदगी मुकद्दर है, अजल मुसम्मा लेके आया है, और साथ ही फरमाया जाता है लिकुल दाइन दवाउन, हर बीमारी की शफा भी है, दुआएं भी मांगो, इलाज भी करो, हर मुमकिन कोशिश करो कि अल्लाह ताला तुम्हारी जिंदगी को लंबा फरमा दे। मालूम होता है कि इनहेरेंट यानी वदियत की हुई उम्र है कुछ हर इंसान के लिए, वो अपनी जिंदगी को जिस तरह चाहे इस्तेमाल करे उसी तरह का जवाब उसकी उम्र की सूरत में जाहिर होगा। अगर वो उम्र अजीज को जाया करेगा और सरकशी से काम लेगा और खुदा ताला के बयान फरमुदा कवानीन के अंदर नहीं रहेगा और एतदा करेगा, तो वो मुद्दत मुय्यना जो उसके लिए मुकर्रर है वो उसके पहले किनारे पर पकड़ा जाएगा। और अगर उसने इन सब तकाजों को पूरा किया तो फिर वो आखिरी मुद्दत तक पहुंचाया जाएगा। चुनांचे यही वजह है कि हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने लिखा कि खिदमत खल्क लंबी उम्र का राज है। अगर उम्र की तायीन एक लम्हा एक सानिया से ताल्लुक रखती है तो फिर यह बात ही बेमानी बन जाती। लाजिमन साबित होता है कि हजरत अकदस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को जो फहम कुरान अता फरमाया गया था उससे आपने एराज पाया कि बजाहिर उम्र मुकर्रर है लेकिन उस उम्र की दो हदें मुकर्रर हैं, एक अव्वल हद और एक आखिर हद। तो इसी मजमून को खोलते हुए अल्लाह ताला फरमाता है कि देखो तुम्हारे वो मुकाम पहुंच गया है तुम्हारी जिल्लत और निकबत का और तुम्हारी बदामालियों का कि आसमान पर लिखा जा चुका है कि अब तुम पकड़े जाओगे, लेकिन यह तुम्हारे पकड़े जाने का पहला वक्त है, अभी बहुत दिन बाकी हैं तुम्हारे जिंदा रहने के लिए। खुदा की तकदीर अगर चाहे तो तुम्हारी उम्र को लंबा कर सकती है, इसलिए हम तुम्हें बुला रहे हैं, इसलिए हम तुम्हें नसीहत करते हैं कि खुदा चाहता है कि तुम्हें बख्शे, खुदा चाहता है तुम पर रहम फरमाए और खुदा चाहता है कि तुम्हारी उम्र को बढ़ा दे। इतनी माकूल, इतनी मुदल्लल बात सुनकर, इतना प्यारा इंतजार सुनकर, इंतजारों इंतजार का भी तरीक हुआ करता है, इससे ज्यादा प्यारा इंतजार का कोई तरीक नहीं हो सकता। आलू इन अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना, बातें खुदा की करते हो और हो हमारी तरह के इंसान, तुम्हारी हैसियत क्या है, क्या हम तुम्हें फौकियत देखते हैं, तुम फरिश्ते नहीं, तुम मा फौकुल बशर ताकतें लेकर नहीं आए, हमारी तरह खाते पीते हो, हमारी तरह गलियों में चलते हो, हमारी तरह भूख के मोहताज प्यास के मोहताज यानी भूख और प्यास को मिटाने के लिए रिज्क और पानी के मोहताज, क्या फजीलत है तुम्हें हम पर, फिर नासे बनकर अपनी क्या फौकियत हम पर जिताते हो, एक आम इंसान होकर तुम खुदा की बातें करके खुदा की तरफ से हमें पैगाम देने लग गए हो। तुरीदूना अंत सुदूना अम्मा काना याबदो आबाउना, हम समझते हैं तुम्हारी इस हरकत को, सवाय इसके तुम्हारा मकसद कोई नहीं कि आबाओ अजदाद का जो हमारा मजहब था उसको तब्दील कर दो, और यह इश्तेहाल अंगेजी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। फातूना बे सुल्तान मुबीन, अब हमने बात खोल दी है, अब कोई दलील लाओ मुअय्यन जो इसके खिलाफ हो। उन्होंने भी धमकी के जवाब में धमकी दी, लेकिन जैसे लिपटी हुई धमकी पहली थी वैसे ही लिपटी हुई धमकी अब है जो आगे जाके खुल जाएगी। कहा अच्छा तुम खुदा की तरफ से हमें इंतजार करते हो, खुदा तो पता नहीं है कि नहीं और कहां है, हम तो तुम्हारे सामने मौजूद हैं, हम तुम्हें बताते हैं कि हम तुम्हारी नीयतों को समझ गए हैं और तुम्हारी शरारत को पहचान गए हैं। तुम्हारा मकसद यह है कि हमारे आबाओ अजदाद झूठे थे, उनको तुम गालियां देते हो, तुम जो कहते हो कि उनके रास्ते से हट जाओ तो यह बताना चाहते हो कि हमारे सारे बुजुर्ग झूठे थे और बदकरदार थे और हमने उनका रास्ता जो अख्तियार किया यह रास्ता गलत है। अगर यह गलत बात हम करते हैं तो दलील लाओ इसके मुकाबले पर कोई। कालत लहुम रुसुलहुम इन नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, कैसा सादा और साफ और पाकीजा जवाब दिया है, कोई गुस्सा नहीं किया अंबिया ने, रसूलों ने बयान जवाब दिया
हाँ ठीक ही तो है, हम तुम्हारी ही तरह के इंसान हैं और हम में और तुम में बशरियत के लिहाज से कोई फर्क नहीं है। वलाकिन अल्लाह यमुन्नु अला मन यशा मिन इबादे, लेकिन अल्लाह जिसको चाहता है अपने बंदों में से अपने इनाम के लिए चुन लेता है, और जिन बंदों पर अल्लाह इनाम फरमाए और उन पर रहमत नाजिल फरमाए उनमें और आम बंदों में फर्क पड़ जाता है। बज़ाहिर बशरियत के लिहाज से हम एक हैं और एक ही मुकाम पर फायज हैं, लेकिन बहुत बड़ा फर्क है। अल्लाह हम पर रहमतें फरमा रहा है और अल्लाह की रहमतों से तुम महरूम हो रहे हो। इन दो किस्म के बशरों में तो बहुत ही बड़ा फर्क है, और जाती तौर पर हम में यह ताकत नहीं है बहसियत बशर के अन्नातियकुम बिसुल्तान, कि हम कोई दलील तुम्हारे मुकाबले पर पेश करें जो तुम पर गालिब आ जाए। सुल्तान ऐसी दलील और हुज्जत और बुरहान को कहते हैं जो मगलूब कर दे दूसरे को। इल्ला बिइज़्निल्लाह, हां जब अल्लाह चाहेगा वो जरूर ऐसे सुल्तान भेजेगा जो तुम्हें मगलूब कर देगी। वअलल्लाहि फलयतवक्कलुल मुतवक्किलून, और अल्लाह ही पर तवक्कुल करने वाले तवक्कुल किया करते हैं। बातों के पर्दे में फिर वही तरह से गुफ्तगू चल रही है, बड़ी मलायमत के साथ मख्फी इंतजार भी हो रहा है। फरमाते हैं तुम हमसे किस दलील की तवक्को रखते हो, हम तो तुम्हें बता चुके हैं कि पहले भी लोग आते रहे हैं और जब भी उनका इनकार किया है उनको खुदा ताला ने हलाक किया है। ये दलील अगर तुम चाह रहे हो गलबे की तो वो तो हमारे बस में नहीं है। क्यों नहीं है? तुम खुद ही कह चुके हो कि हम तुम्हारी तरह के बशर हैं। जब हम तुम्हारी तरह के बशर हैं और हमें तस्लीम है कि हम तुम्हारी तरह के बशर हैं, तो फिर हमसे क्या तवक्को रख सकते हो कि हम तुम पे गालिब आ जाएंगे? हम तो गालिब आने की ताकत नहीं रखते। बशर तुम्हारी तरह के लेकिन तादाद में कमजोर, अपनी ताकत में कमजोर, अपने जथे में कमजोर, हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं तुम्हारे मुकाबले पर। तो हमसे क्या मांगते हो? जो दलील दे सकता है गलबे की उसके तुम मुनकिर हो रहे हो, इसलिए तुमसे आगे गुफ्तगू चल नहीं सकती। अगर तुम ये तस्लीम कर लेते कि हम खुदा की तरफ से बातें करते हैं तो तुम्हारा ये मुतालबा बरहक था कि सुल्तान मुबीन लेके आओ। तुम तो मान ही नहीं रहे कि हम खुदा की तरफ से हैं, और जो तुम हमारे मुतल्लिक मानते हो हम भी अपने मुतल्लिक मानते हैं कि हम बशर हैं, तुम्हारी तरह के हैं, तुम पर बशरियत के लिहाज से कोई फौकियत नहीं रखते। इसलिए नहायत ही गैर माकूल तुम्हारा मुतालबा है कि तुम बशर होते हुए, कमजोर होते हुए हमारे खिलाफ गलबे की दलील लेके आओ। लेकिन हम जानते हैं कि अल्लाह है, हम जानते हैं कि उसने हमें खड़ा किया है, हम जानते हैं कि उसने हमें इंतजार के लिए भिजवाया है, इसलिए अल्लाह है फलयतवक्कलुल मुतवक्किलून, तवक्कुल करने वाले हमेशा अपने रब पर तवक्कुल किया करते हैं और हम अपने अल्लाह पर ही तवक्कुल करते हैं और उस पर बात को छोड़ते हैं। अभी मुनाजरा चल रहा है, अभी गुफ्तगू जारी है। अंबिया उनसे कहते हैं कि तुम्हारी बात तो खत्म हो गई, आगे नहीं बढ़ सकती, हमने तो उसका खूब ठोस जवाब दे दिया है तुम्हें, लेकिन हमारी बात अभी जारी है। वमालना ला नतवक्कल अल्लाह, कैसे मुमकिन है कि हम अल्लाह पर तवक्कुल ना करें? वकद हदाना सुबुलना, जबकि वो हमें हदायत दे चुका है। इतने यकीन के मुकाम पर फायज होकर उन्होंने बात की है कि जब तक किसी ने कुछ पा न लिया हो इस किस्म का कलाम उसके मुंह से नहीं निकल सकता। एक दफा मुझे याद है कि हजरत खलीफतुल मसीह सानी रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक दहरिया आया, कादियान की बात है, मस्जिद मुबारक के बाद मजलिस इरशाद लगी हुई थी, और उसने बैठकर खुदा की हस्ती के खिलाफ चंद दलाइल देने शुरू किए। वो दलाइल देता रहा और हजरत साहब मुस्कुराते रहे। जब उसने बात खत्म की तो आपने कहा कि मुझे तो तुम पर हंसी आ रही है, तुम मुझे ये दलील दे रहे हो कि वो हस्ती नहीं है जो मुझसे कलाम करती है, जो मुझसे प्यार और मोहब्बत का सलूक करती है, जो मुझ पर जाहिर हो चुकी है, तुम बाहर बैठे मुझे पैगाम देने आए हो कि वो हस्ती मौजूद नहीं। कैसी बेवकूफों वाली बात।
बिल्कुल वही तर्ज इस्तदलाल है जो अंबिया अख्तियार करते हैं, और यह कहना चाहिए कि वही तर्ज इस्तदलाल हजरत मुस्लिम मऊद ने इख्तियार की जो अंबिया इख्तियार करते चले आए थे। कुरान करीम फरमाता है, वो कहते हैं कि अल्लाह पर तवक्कुल क्यों ना करें। हमेशा इंसान ठोस चीज पर तवक्कुल किया करता है जिसके ऊपर कामिल यकीन हो। तुम तो कहते हो हमें शक है, इसलिए तुम्हारे लिए तवक्कुल का कोई सवाल नहीं। हमें तो हदायत दे बैठा है, हमसे तो कलाम फरमाता है, हम पर तो रहमत नाजिल फरमा रहा है। ऐसे खुदा पर, इतने प्यार करने वाले पर, ऐसे बावफा खुदा पर हम तवक्कुल ना करें तो बड़े ही जालिम लोग होंगे। ना सिर्फ ये कि उस पर तवक्कुल करेंगे बल्कि तवक्कुल का सबूत अपने सब्र से देंगे। जुबानी तवक्कुल करना और चीज है, लेकिन दुखों की जिंदगी कबूल कर लेना जबकि इंसान उस जिंदगी से बच भी सकता है, यह है सही तवक्कुल। तो इस दलील को कितना मजबूत कर दिया जब फरमाया वाला नस्ब रन्ना अलामा आ गए तुमुना, खुदा की कसम हम सब्र करेंगे उस जुल्म पर और दुख पर जो तुम हमें दोगे और देते चले जा रहे हो। जितने मसाइब तुमने हम पर तोड़े हैं, चूंकि हमारा मामला खुदा के साथ है और हम खुदा की तरफ देख रहे हैं, इसलिए हम सब्र करेंगे। और इससे ज्यादा कोई दलील नहीं दी जा सकती इस बात के हक में कि हम खुदा पर तवक्कुल करने वाले हैं। अपने हाथ में कानून को नहीं लेंगे बल्कि अल्लाह के कानून को जारी होने देंगे और यकीन रखते हैं कि वो जरूर जारी होगा। वो अल्लाह फल यतवक्कलिल मुतवक्किलून। और हां, हम फिर ऐलान करते हैं कि तवक्कुल करने वाले वही होते हैं जो अल्लाह की जात पर तवक्कुल किया करते हैं। ये बात सुनकर वो लोग जिन्होंने इनकार किया था, कुरान करीम फरमाता है पैदर पै ऐसे वाकयात हुए हैं, हम उन सारे वाकयात का खुलासा तुम्हें सुना रहे हैं, एक ऐसी तारीख बता रहे हैं जो नूह के वक्त से जारी है और उन तीन अंबिया के वक्त में भी जारी रही जिनके हमने नाम लिए, और फिर बेशुमार ऐसे अंबिया के वक्त में इसी तरह जारी रही जिनके नामों को खुदा के सिवा कोई नहीं जानता। कि जब भी उन्होंने यह कहा मुकाबल पर यह कहा गया, उन्होंने यह कहा तो मुकाबल पर यह कहा गया। तो ये बातें सुनने के बाद अल्लाह ताला फरमाता है फिर मुनकरीन की कौम ने अपने रसूलों से कहा, अच्छा तवक्कुल करते हो अपने रब पर तो तुम्हारा इलाज तो आसान है, तुम तो हमारे कब्जे कुदरत में हो। लनुख्र जन्नकुम मिन अर्दिना, हम तुम्हें अपने वतन से निकाल देंगे। गोया कि उनको वतनियत के हक से ही महरूम कर दिया। जिस जमीन में वो पले, जिस जमीन का उन्होंने पानी पिया, उस जमीन से रिज्क हासिल किया, उसी शहर उसी जगह के मुतवत्तिन थे वो लोग, लेकिन तकब्बुर की इंतहा कर देती है मुकाबल पर कौम, कहती है हमारा मुल्क है तुम्हारा तो नहीं, और हम इख्तियार रखते हैं कि तुम्हें जमीन से निकाल दें। इसका कोई जवाब वो नहीं देते, खामोशी इख्तियार करते। और पेशतर इसके कि वो जवाब दें, अल्लाह ताला आसमान से उन पर वही नाजिल फरमाता है लनोहलकन्नज़ ज़ालिमीन, तुम्हें हरगिज किसी मामले में दखल की जरूरत नहीं है, कोई हाथ हिलाने की जरूरत नहीं है, हम हलाक करेंगे जालिमों को, हम हलाक करेंगे जालिमों। ये आसमान से उनको आवाज सुनाई देती है और फरमाता है कि ये किस जमीन के मालिक बन बैठे हैं, वतन किसके हैं, खुदा के सिवा किसी के वतन नहीं है, खुदा के सिवा किसी की जमीन नहीं। ये कहते हैं हम तुम्हें जमीन से निकाल देंगे और हम आसमान से तुम्हें खुशखबरी देते हैं, लनुस्के नन्नकुम, हम तुम्हें लनुस्के नन्नकुम उल अर्द मिन बादिहिम। ये तो किस्से माजी बन चुके हैं लोग, ये तो कहानियां बन जाने वाले हैं, इनके बाद हम तुम्हें वारिस बनाएंगे इन जमीनों का जिनसे ये निकालने का दावा कर रहे हैं। ज़ालिकल मन खाफ मकामी व खाफ वईद, ये शानदार मुस्तकबिल उस कौम का है जो मेरे मुकाम का खौफ रखती है और मेरे वईद से नसीहत पकड़ती है और इस्तेफादा करती है, उन बातों से डरती है जिन बातों से मैं डराया करता हूं। जब खुदा ताला ने वही के जरिए उस कौम उन कौमों को यह पैगाम दिया, और यह एक जारी और सारी पैगाम है, ये ऐसी कहानियां हैं जो हमेशा दोहराई जाती रही हैं और हमेशा दोहराई जाएंगी, एक भी इस्तिस्ना दुनिया इन कहानियों में नहीं देखेगी। फिर अल्लाह ताला फरमाता है उन्होंने उनसे गुफ्तगू बंद कर दी
वस्तफ्ता हूं और अर्ज किया कि ऐ अल्लाह, फतह तो तेरे हाथ में है, हमने तुझ पर तवक्कुल किया था, तेरा बे इंतहा एहसान और करम है कि पेश तरह के इसके कि हम दुआएं करते तू रुजू बरहमत हुआ और तूने आसमान से हमें खुशखबरियां देनी शुरू कर दी, बस हम तुझसे ही फतह मांगते हैं। ये कहते हुए उन्होंने अपने रब से फतह मांगी। वखाबा कुल्लो जब्बार ननीद, और हर वो शख्स जिसने तकबुर इख्तियार किया था और जबर इख्तियार किया था, हर सरकश और हक का दुश्मन नाकाम ना मुराद रहा। ये वो कुरान करीम के तर्ज बयान है जिसका मैंने जिक्र किया था। कितना हैरत अंगेज नसीहत का तरीक है, कैसा प्यारा अंदाज है और कितना यकीन से पुर है, कितना कती है, अटल है। इस तकदीर में जो खुदा ने बयान की है कोई तब्दीली नहीं हुई और कोई तब्दीली नहीं हो सकती। बस वो लोग जो हमेशा खुदा के नाम पर खड़े होंगे उनके लिए इन रस्तों के सिवा और कोई रास्ता नहीं है। लाजिमन सब्र करना पड़ेगा और लाजमन दुखों को खुदा की खातिर बर्दाश्त करना होगा और इस्तकामत दिखानी होगी और तवक्कुल भी खुदा पर करना होगा और लोगों को बताना होगा कि हम खुदा पर तवक्कुल करते हुए सब्र कर रहे हैं। तब हमेशा ऐसी कौमों के साथ खुदा की वो इनको ऐसी कौमों पर खुदा की वो तकदीर भी लाजमन जाहिर होगी जिस तकदीर का इसमें जिक्र कर दिया है। और कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो खुदा की राह में हायल हो सके। जब वो फैसला फरमाता है किसी कौम को फतह देने का तो लाजिमन वो फतह पाती है, और जब वो फैसला फरमाता है किसी कौम को हलाक करने का तो लाजिमन वो हलाक की जाती है और किस्सा कहानी बना दी जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदू व नस्तईनुहू ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر